सो ऑलराइट डूड, जैसे कि आपको थंबनेल से पता चल ही आ रहा है कि आज के इस वीडियो में हम लोग रिव्यू करने वाले हैं ग्रे आई लेंस का। वैसे इस लेंस का नाम है डायमंड ग्रे आई लेंस। अगर आपको ख़रीदना है, अगर आपको ये देखने के बाद अच्छा लगा इसका रिव्यू, तो लिंक इन डिस्क्रिप्शन आप जाके ले सकते हो। मैं दोनों लिंक डाल दूंगा, फ्लिपकार्ट का भी डाल दूंगा, अमेज़ॉन का भी डाल दूंगा, तो आप किसी भी मतलब जो आपको ज़्यादा पसंद है उससे आप ले सकते हो। सो अब इसका रिव्यू स्टार्ट करते हैं। सो डूड, अगर मैं प्राइस की बात करूँ इस लेंस की, तो ये मुझे डिलीवरी चार्जेस इंक्लूड करके 209 रुपीज़ में आया था। हाँ वही। एंड इसके साथ एक सॉल्यूशन का बॉटल फ्री है, एंड जिसमें लेंस रखते हुए वाला केस जो ऐसा दिखता है। ऑलराइट, सो डूड, बातचीत बहुत हो गया, अभी टाइम है लेंस पहनने का, पर उससे पहले हाथ ज़रूर धो लेना। तो वही। ऑलराइट, सो डूड, स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट। मतलब लिटरली बहुत ज़्यादा ही अच्छा लग रहा हूँ। अभी दूसरा वाला लगाते हैं। मेरे को सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम इस वाली आँख में आता है लगाने में लेंस। पता नहीं ये आँख में क्या है, बैठता नहीं है इसमें। देखा, उसमें इतना जल्दी लग गया, उसमें पहली बार में लग गया डूड। इसमें देखो, तो दूसरी बार में लग तो गया। तो डूड, आप देख सकते हो कैसा है। ऑलराइट, सो डूड, थोड़ा बैकग्राउंड साउंड को इग्नोर करना, क्योंकि बाहर काम चालू है रोड का, कंस्ट्रक्शन का। सो उसकी वजह से थोड़ा आवाज़ आएगा, पर आप मेरे आवाज़ पे फोकस करो। वैसे मैं नतीजा आपके सामने है। तो कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर लिखना, बताना मुझे कि मैं कैसा दिख रहा हूँ इस लेंस में। एंड आप मुझे कौन सा लेंस अभी ट्राई करना देखना चाहते हो ट्राई करते हुए। सो डूड, आज के वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। एंड अगर आपको ये लेंस बाय करना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया रहेगा अमेज़ॉन और फ्लिपकार्ट दोनों का। तो आपको जो पसंद है, जिसको आप प्रीफर करते हो, उससे आप बाय कर सकते हो। वैसे मैंने ये फ्लिपकार्ट से ही बाय किया था। Dude, I hope you guys enjoyed this video. If you did, hit the like button and subscribe to my channel. मुझे लाल कलर का बटन है, उससे दबाओ, एंड उसके बाद मुझे बेल आइकन आएगा, उससे बच जाओ। तो मिलता है अगले वीडियो में। पीस। एंड डूड, अगर आपको ये लेंस बाय करना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप कर सकते हो। क्योंकि पिछले वीडियो में आप लोग ने मुझे लिटरली स्पैम कर दिया था ये पूछ के कि डूड कहाँ से बाय करना है। तो डूड, नीचे डिस्क्रिप्शन है, उसमें लिंक है, उधर से जाके बाय करो। टिल देन, पीस। वीडियो ख़त्म हो गया।